Hello and welcome to The Pulse, the show where we talk about issues that are of interest to us and impact the society at large. I'm Tina Jha. The 28th edition of the World Book Fair opened at Pragati Maidan in New Delhi on Saturday, that's the 4th of January. At this time, the fair has more than 1,300 stalls of around 600 Indian as well as foreign publishers and as many as 23 countries participating in the fair. So over the next few days, the fair will see publishers, publishing agents, distributors, retailers, eminent as well as budding writers, and of course, the book lovers descend to the New Delhi Book Fair, which also happens to be the largest in Asia. Literary events like these, besides showcasing the diversity of the publishing industry, bring back the focus on the importance of reading. In the last few decades to say, with the advent of technology, the book world has undergone profound transformation. The rising trend of e-books and reading applications have changed our reading habits, and so have the rules of the publishing industry. So this week on The Pulse, we are going to talk about the changes technology has brought about in the reading culture. How has it changed the relationship between the publisher, the writer, and also the reader? And the relevance, context, and importance of writing in today's age. To help us understand these points better, we have with us in the studio today, Aditi Maheshwari. She's Executive Director, Vani Prakashan Group. Next to her is Mr. Mukul Kumar. He's an author. We have with us Mr. Jay Alani. He's an author and a paranormal investigator. And we also have with us eminent writer Nasira Sharma. She's also an author. Besides all our panelists, we also have with us in the audience a group of youngsters, mostly students, but also budding writers. So they too will be participating with us in the discussion today, sharing their views on the subject. I welcome all of you on this edition of The Pulse. So let's begin with the authors today. Nasira ji, sabse pehle aapke paas aati hoon, kyunki in sab mein sabse zyada experience aapko hai, aap saalon se is industry mein kaam kar rahi hain. Aaj hum jis digital age mein hain, screen time ne kahin na kahin book time ko bahut hi tough competition diya hai, aur jiski wajah se book reading ka jo habit tha logon mein, wo thoda kam ho gaya hai. Decline hai reading culture mein. To aapka kya experience hai? Aap itne saalon se hain, aapka kya experience hai ki kya kuch badlav hua hai hamari is industry mein? मुझे तो नहीं ऐसा महसूस हुआ. हाँ, लोग हमारे साथी राइटर्स इस तरह की बातें करते हैं, लेकिन मुझसे अच्छा तो इस बारे में जवाब आप दे सकती हैं. हमारे प्रकाशक यहाँ मौजूद हैं, लेकिन मुझे लगता है किताबों की दुनिया अलग है और जो नई नई चीज़ें आ रही हैं उनका संसार अलग है. लेकिन कुछ लोग ये कह रहे हैं कि अब पेपर का कोई वजूद नहीं बचेगा, सब कुछ होगा. मेरे ख़्याल से ये बात थोड़ी मुझे नागवार भी गुज़रती है और गैर ज़रूरी भी लगती है, क्योंकि किताब आज भी बहुत पसंदीदा है. अगर पसंद ना होती तो इतने प्रकाशक वजूद में क्यों आते, और यंग लोग बड़े बड़े झोले लेके किताबें ख़रीदने मेले में क्यों नहीं आते. दिल्ली को छोड़ दीजिए, दिल्ली के आसपास और पूरे जिसे कहते हैं हिंदुस्तान से ये जो बच्चे आते हैं और इंतज़ार करते हैं पूरे साल कि मुझे ये किताब चाहिए, ये किताब चाहिए. तो मेरे सामने ये सवाल है कि गैर ज़रूरी सवाल में किताब की अहमियत, प्रकाशक की अहमियत और राइटर की अहमियत को जो नई जनरेशन अलग तरह से देखती है और हमारे और अपने बीच में एक खाई बना रही है. हमें तो एडवांटेज ये है कि हम हर जगह पहुँच जाएँगे और हमारे पास ढेरों किताबें भी छपी हुई हैं, लेकिन वो लोग एक जगह अटक जाएंगे. और जब बहुत सॉलिड कोई चीज़ होगी जिसको ढूंढना होगा, रिसर्च करना होगा, तब उन्हें लाइब्रेरी की याद आएगी. और देखिए, किताब के साथ जीना एक बहुत बड़ा खूबसूरत एक्सपीरियंस है. उसके पन्ने को छूना, उसके ऊपर हाथ फिराना और फिर बंद होती आँखों के साथ सराहने रख लेना, उस किताब को लेके कहीं भी चले जाना और कहीं पे भी पढ़ लेना. यहाँ तक मैंने देखा है कि लोग किचन में काम करते हैं लेकिन किताब अपने साथ रखते हैं. तो और जहाँ जहाँ मैं गई हूँ वहाँ वहाँ यंग जनरेशन ने कहा है कि मुझे किताब पसंद है, लेकिन वो इन्फॉर्मेशन के लेवल पे और चीज़ दूसरी चीज़ों के लेवल पे ज़रूर वो सोशल मीडिया पे भी हैं और इन सब सारी चीज़ों को पढ़ते भी हैं.
देखिए हम लोग बहुत गैर संजीदा होके और संजीदा होके भी जब कार चलाते हैं तो हम बहुत सारे इंटरव्यूज सुनते हैं, लेकिन भूल जाते हैं, टिक मार्क नहीं लगाते हैं कि क्या चीज़ हमें कोट करनी है, हम फिर दोबारा जाते हैं। तो किताबें जो हैं वो साइड में रिमार्क्स लिखवा लेती हैं, एक दूसरे को हम जब देते हैं तो बड़े प्यार से देते हैं, लेकिन वो सारे चीज़ें जो नई तकनीक आई है उसके साथ हम नहीं कर सकते हैं। लेकिन जो बच्चा पैदा होता है एक साल का रहा, उससे लेके मैं कह सकती हूँ कि 20 साल तक ये क्रेज़ हो सकता है कि आप एकदम हर चीज़ देखिए। नया बच्चा कुछ बोल नहीं पाता है, लेकिन देखिए बटन कैसे दबा के अपने मतलब की चीज़ उसमें से निकाल लेता, क्योंकि उसके दौर की ये चीज़ें हैं। लेकिन जैसे हम हैं, हमने कई चीज़ें बदलते और आते देखी है, हमें लगता है हर चीज़ की अपनी जगह है, किताब की अपनी जगह है, प्रकाशक की अपनी जगह है, और जो नई तकनीक है उसको बैलेंस तरीके से संभालने की भी ज़रूरत है। उसमें कोई एतराज़ की बात है ही नहीं है, लेकिन जैसे मैं हूँ, मैं किताब के साथ जीना चाहती हूँ, कागज़ के साथ जीना चाहती हूँ। बहुत लोग कहते हैं आप टाइप कीजिए, क्यों टाइप करें, हम टाइपिस्ट टाइप करेगा, हम हाथ से कागज़ को छुएंगे, कलम से उसको काटेंगे, और एक बहुत पुराना रिश्ता, पुराने रिश्तों को हटाने की कोशिश क्यों कर रहे हैं? आप पुराने रिश्तों को लेके जिए और जो नए रिश्ते बन रहे हैं उनको भी बड़ी खूबी से निभाइए, मेरा अपना ख्याल ये है। मिस्टर मुकुल कुमार, व्हाट शी सेज इज यू नो ऑब्वियसली इम्पॉर्टेंट, बट बिकॉज शी इज एन एक्सपीरियंस्ड एमिनेंट राइटर, मे बी शी डजंट और हैज नॉट फेस दैट काइंड ऑफ चैलेंज, बट विद यंग राइटर्स सजेस्टिंग दैट दे नॉट गो विद टेक्नोलॉजी, Do you have any kind of pressure on writers to stay relevant then among the readers? Definitely. I will like to recount my experience, because when I have finished my first manuscript, like every first time writer, I was very apprehensive whether it will be published or not, because what I had heard about the publishing experience of the writers who have already been published were quite intimidating. So, you know, definitely I feel that the anxiety amongst the young generation about writing, about getting published is well founded. But of course, we have to get our, you know, way going. And self-publishing has emerged as a very viable alternative to the traditional publishing houses. And when I talk of self-publishing, it is at the two platform. First, you know, now we have got the digital platform also about which you are talking. Wattpad is there, and now, you know, Amazon has also started a digital platform. I think that has also given much hope to the budding writers. So digital medium, and I will tend to agree with ma'am, like I will like to recount two very relevant studies on this. First is has been conducted in the United States. And it has been done by Wall Street Journal. And it is the sale of the digital books has gone down by 17% during 2017-18. And while the paperback has gone up by 5%. First, I would like to make two points. First, the share of the digital books in, you know, vis-a-vis the paperback was never very major. It had come at an incremental medium. Yes. Secondly, whatever share it had garnered, that has also been, you know, declining. And second, a study has been conducted in India that the revenue out of the digital books is only 10% of the total revenue being earned. Means 90% revenue is still being given by paperback. And the paperback still holds its attraction. There have been many studies. There have been studies, you know, like on the spot interviews in the campus also, where the, you know, youngsters have come out, you know, with their attraction for the paper book. They have expressed it, and that tactile and the visual experience which you get out of reading the paperback, the kind of affinity, the bonding which you develop with this book, that you know, physical entity, that is not there in the digital medium. I think paperback is here to stay, and but digital platform has done, like I said, ki it has done a good service also, like it is giving hopes to the young writers especially. But the kind of pressure, Aditi Maheshwari, online publishing, all of us know, has picked up as a major trend in recent years. And so if you could tell us about how technology has changed the publishing landscape in recent years. Well, digital has been
penetrating our lives since last 10 years in a pace that was unprecedented. So we were dabbling with technology before that. We were trying to understand what's where and how do we touch anything. But then in last 10 years, everything has changed very drastically. So digital media is now a part of our lives. Yes. And we all understand that although a major part of the sales, for example, in a publishing house like mine, which has been up and about since last 57 years, the major bottom line contributor is the printed book. So we are looking at audiobooks, we are looking at e-books, we are also looking at interactive books now. And I can only say that these are the catchment areas for us. We are looking at them as a marketing strategy because most of us are connected online. So we want to reach out to our audience who are connected to the most connected place, which is internet, which is the social media platform. So we reach out to our readers there, and somehow it just so happens that despite being available as a digital entity, it's just the print books that take over the whole show. Okay. So, of course, as Nasira ji just put it in a very, very right way, that purane rishton ko to hum saath mein leke khoobsurti se aage badhenge, tabhi ek samyak samaj ki sthapna ban payegi. I also believe in what she said because it's important that to understand the writing creative process, an author is a delete and a shift button is much more for an author than for an ordinary individual like you and I. So I completely understand that sensitivity from which she comes from, that the liberty that the margins offer, that space that between the lines offer to an author, to her imagination. But we also have to understand that jis tarike se pehle ke zamane mein chaupale hoti thi, chai ke adde hote the, लोग मिलते थे, समाज मिलता था और बातें करते थे किताबों के बारे में, भावनाओं के बारे में, लेखकों के बारे में, समाज के बारे में, वो अब सब कुछ ऑनलाइन हो चुका है. सो देन वी आर ऑल्सो माइग्रेटिंग आर ओन सेंसिबिलिटीज फ्रॉम बीइंग अ फिजिकली टैंजिबल अवेलेबल एनवायरनमेंट टू एन ऑनलाइन एनवायरनमेंट. सो दिस इज द माइग्रेशन दैट हैज हैपेंड. आई थिंक ह्यूमन बिहेवियर हैजंट चेंज्ड, वी हैवंट चेंज्ड. It's just the way we are expressing ourselves that has changed. And as a publishing house, I take deep pride that we've walked with the times. We have seen this migration. We've understood this migration. And we have made sure that the senior generation of authors are as lucidly available for their readers as the younger generations are. And I think that is the victory of the whole game. Okay, Mr. Jayalani, she says, obviously, we've been through that phase of migration from one phase to another. What has also seen transformation is the kind of genres. Book writing has undergone major transformations. What are the different kind of genres which you think are relevant in today's times and are here to stay? See, first of all, I would completely agree with either Aditi ma'am or Sir or Rasura ma'am, ki I am completely in favor of digital publishing as well as the hard paperback copies as well. मुझे एक बात नहीं समझ में आती कि हमने ये कंपटीशन क्यों बना दिया है. बिल्कुल. व्हाई देयर इज अ कंपटीशन कि पेपर बैक के साथ साथ डिजिटल, व्हाई दिस पेपर बैक वर्सेज डिजिटल हैज बिकम. आई थिंक कि ये जो डिजिटल वर्जन है बुक्स के, दीज आर देयर टू अकंपनी द पेपर बैक्स. ये दोनों साथ में भी तो मिलकर चल सकते हैं. मैं कोई बहुत बड़ा राइटर नहीं हूँ ऑनेस्टली. रिसेंटली अभी मेरी एक बुक आई है हॉन्टेड, विच इज बेस्ड ऑन माई एक्सपीरियंसेस. और मेरी जो ऑडियंस है, मेरा जो व्यूअर है, जो लोग मुझे सुनते हैं या पढ़ते हैं या फिर मुझे मेरे बारे में जानते हैं, दीज आर मोस्टली यंगर जनरेशन, लाइक ऑन अ ब्रैकेट ऑफ 15 to 35 or 40, मे बी ऑन दैट नोट आई कैन काउंट. ये लोग जो हैं, जब मेरी बुक आई थी तो आई वॉज एक्सपेक्टिंग कि किंडल एडिशंस बहुत ज़्यादा बिकेंगे, डिजिटल कॉपीज बहुत ज़्यादा बिकेंगी, बट ऐसा हुआ नहीं. फैक्टर्स की जितने लोग सोशल मीडिया पर मुझे टैग करते हैं बुक्स के साथ, पब्लिशर के इंटरनल रिव्यूज़ क्या है वो तो वही बताएंगे, बट जो लोग, जिन लोगों को मैं जानता हूँ, जो लोग मुझे सोशल मीडिया पर टैग्स कर रहे हैं कि सर आपकी बुक खरीदी है ये वगैरह वगैरह, ऐसा ऐसा, दीज आर गुड और बैड और व्हाट आर द रिव्यूज़ दे गेट, आई थिंक उसमें सिर्फ 5 या 10% लोग ही हैं जिन्होंने किंडल एडिशन लिया है. बाकी सब ने पेपर बैग्स खरीदे हैं, दे हैव टेकन अ गुड नाइस पिक्चर विद द बुक, दे हैव टैग्ड मी ऑन सोशल मीडिया.
So I don't see a point of, there's a competition between the digital media and the this paperback thing. It's mm-hmm. both are running together, and I think it's running very meticulously and very beautifully. And it should be that way. Digital, I think, is just a perspective, you know, or a way that you will books ko aur easily aap tak pahuncha paaye. As far as book genres or the non-fiction writing or the writing is concerned, I think ki horror or thriller as a genre idhar bahut nikhar ke aaya hai. Bahut sare log hain. In fact, jitne bhi content companies hain ya fir books hain ya fir write-ups hain, ye in pe bahut zyada dhyan de rahe hain. And is genre mein non-fiction ki demand bahut zyada badi hai. Like, I never thought ki kabhi main ek kitab padhunga jisme ek paranormal investigator apni investigations ke bare mein batayega. Generally kya hota tha ki pehle horror books mein ek horror kahani hoti thi jisme ek bhoot hota tha, ek pishach hota tha, vagera vagera, ek art form tha aur behad hi pyara art form hai. Lekin dheere dheere us cheez ki jagah ab non-fiction ne le li hai. Ab log, bahut sare logon ko pata hai ki bhoot aisa nahi dikhta. 20 फीट का बड़ा राक्षस नहीं होता, चुड़ैल के पैर उल्टे नहीं होते और वो पीपल के पेड़ पे कोई लटका हुआ नहीं है, ये लगभग सबको पता है. सो व्हाट नाउ पीपल आर क्रेविंग फॉर इज इफ नॉट दिस देन व्हाट, व्हाट इज द रियलिटी. एंड मे बी पीपल जो ये निकाल के लाने में सामने आ पा रहे हैं, मेरे ख्याल से वो हिट कर जा रहे हैं मार्केट को. और शायद यही, आई बिन लकी कि मेरे साथ ये हुआ. नासरा जी, ऑडियंस के पास आऊंगी और अभी इनका रिएक्शन लूंगी, उससे पहले आपसे जानना चाहूंगी, आप सारे ऑथर्स, इनफैक्ट आदित्य जी का भी ये कहना है कि दोनों मीडियम साथ साथ भी चल सकते हैं, लेकिन अभी जो रीसेंट ट्रेंड्स हैं जो राइटर्स पे पर्टिकुलरली ज़्यादा प्रेशर डाल रहे हैं वो है मीडिया प्रमोशंस टू क्रिएट अवेयरनेस अबाउट योर बुक. इस तरह का प्रेशर कभी आपको फील हुआ या जो चेंज आपने पहले से अब में देखा हो कि अब के राइटर्स को कन्विंस करने के लिए टू योर सेक्शन ऑफ रीडर्स ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही है? मेरा अगर पर्सनल लीजिए तो मैं इस मामले में बहुत लकी हूँ. मेरा हर पब्लिशर मेरी किताब मांगता है, और जो लोग ये कहते हैं कि बहुत मोटी किताबें नहीं हैं, मेरे ख़्याल से 500 550 के नॉवेल भी बड़े प्यार से छापे गए हैं, पढ़े गए हैं. और दूसरी बात जो है, मेरे ख़्याल से ये एक नया सब कुछ है जिसको जिसकी तरफ नई जनरेशन भी भाग रही है और हम भी भाग रहे हैं, क्योंकि हमें भी डिजिटल में जाना क्यों बुरा लगेगा. और कितने लोग हैं जो बिना पूछे भी हमारी कहानियाँ डाल देते हैं, उनको रोज़ी रोटी का एक सिलसिला भी मिल गया, अपनी मैगज़ीन वो निकालने लगे हैं इसके ऊपर. तो ये सब चीज़ें हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि कोई राइटर प्रेशर में आ रहा है. ये तो वही बात हुई कि मैं जो हूँ उस सिनेमा में इतना कमा लिया गया और रातों रात इतना हीरोइन बन गई, उसके मुकाबले में अगर राइटर आएगा तो कॉम्प्लेक्स में पड़ेगा. लिटरेचर देखिए कुछ ख़ास लोगों की चीज़ है, लिटरेचर को समझना भी कुछ ख़ास लोगों की चीज़ है, लेकिन लिटरेचर में भी लेयर्स हैं. कौन प्योर लिटरेचर है, जिससे आप ज़बान सीखते हैं, ज़िंदगी को समझते हैं और ज़िंदगी की बातें करते हैं. एक उससे हल्का आता है जिससे आप तफरी करते हैं और फिर आप उसको जाते जाते कहीं छोड़ देते हैं वो किताब. तीसरा ये है कि हमें शौक़ है राइटर बनने का, हम कुछ भी लिख देंगे, हमें इससे मतलब नहीं है कि उसका असर किसके ऊपर क्या पड़ रहा है, भाषा के लिहाज से, सोच के लिहाज से या किसी दूसरे लिहाज से. एक राइटिंग ये उभर के बड़ी तेज़ी से आ रही है. राइटर बन के जीना इतना मुश्किल है मैं आपको बता नहीं सकती हूँ. और उसी तरह प्रकाशक, अच्छा प्रकाशक बन के जीना बहुत मुश्किल है जी, क्योंकि मैं इस रिलेशनशिप पे भी अभी आऊंगी थोड़ी देर में. इसके ऊपर खास तौर से कहना चाहती हूँ कि जो लोगों की लड़ाइयाँ होती हैं और जो आपस में एक दूसरे को कहते हैं, मैं उनसे कहना चाहती हूँ कि 10 साल 20 साल और मेरे ख्याल से 40 साल तक आपकी किताब अगर वो रीप्रिंट हो रही है तो उसको किस तरह से प्रकाशक झाड़ पोछ, अब तो टेक्निक नहीं आ गई है फ़ौरन ही जैसे ही मिलता है कि भाई इतनी किताबें हमें लेना है वो फ़ौरन दस्तयाब हो जाती. तो जो ख़ास बात है पर्सन टू पर्सन है. लेकिन एक बात की शिकायत मैं अपने लोगों से भी करना चाहती हूँ जो लोग सुन रहे हैं, कि अगर आप कुछ ऐसा नहीं लिखेंगे तो वो बिकेगा कैसे.
और दूसरे ये है कि प्रकाशक सिर्फ छापेगा और ये नहीं ध्यान देगा कि वो क्या छाप रहा है। लोग कहते हैं प्रकाशक बहुत नक चढ़े हैं, वो तो उन्होंने रिजेक्ट कर दिया, ये कर दिया। तो फिर उन लोगों के लिए जो बहुत अच्छे उसके ऊपर कसौटी पे नहीं आते हैं जिनकी राइटिंग, उनके लिए फिर ये मीडिया बहुत अच्छा है जी, क्योंकि सुबह से शाम तक आपकी तारीफ ही तो होती है, कोई आपको सीधा रास्ता नहीं दिखाता, सब आपके नादान दोस्त हैं, कोई भी दानक आलोचक नहीं है कि आपसे कहे ये ना हो। कच्ची हांडी फौरन उतारी जाती है, आप पेट की दवा मिल जाएगी, जल्दी जल्दी खा लो। ठीक है, अभी वील टॉक अबाउट दिस चेंजिंग रिलेशनशिप ऑल्सो बिटवीन द राइटर्स एंड द पब्लिशर्स, बट बिफोर दैट जयालानी, लेट मी कम बैक टू यू वंस, बिकॉज यू हैव रिटन अ बुक विच इज कम्प्लीटली quite different, I wouldn't say completely different, but quite different from what readers prefer. Was it difficult for you to promote your book in a way that the others do? I don't think so. I mean, like you said, I didn't put any extra efforts to do that. I mean, my publishers didn't call me up ki tere ko ye to karna hi padega, do this, do that, to keep posting and all such stuff. Maybe because I already had an audience. I do podcasts and other things, so maybe I already had an audience. But इन एनी केस आई डोंट सी कि बहुत ज़्यादा प्रेशर आया मेरे पे ये करने के लिए। दूसरा, आई फील वेरी लकी व्हेन इट कम्स टू माय कंटेंट और माय बुक, बिकॉज सी इन अ वे आई एम अ नोबडी। ओके, एक ऐसा आम सा आदमी या आम सा लड़का जो फिर अंधेरों में टॉर्च लगा के भूतों को ढूंढ रहा है खंडरों में जाके, वो ऐसा क्या लिख लेगा या ऐसा क्या बता देगा जिसे कोई और लिख ले कि वो कुछ अलग सा निकल के आ जाए। यहाँ पर माई को ऑथर नील डिसिल्वा प्लेड अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल। वेन ही यूज टू हेयर माई स्टोरीज, ही यूज टू राइट इट इन अ वे जो एक तरीका होना चाहिए मेरे रीडर तक कन्वे करने का, और वो बड़ा ही एक बेहतरीन एक वो कॉम्बिनेशन बना जिसकी वजह से वो बुक आप लोगों के सामने आ पाई। ओके मिस्टर कुमार, आई कम एंड स्पीक टू यू अबाउट द चैलेंजेस दैट यू फेस्ड एज अ राइटर, बट बिफोर दैट लेट मी गो टू द ऑडियंस वंस, आस्क देयर पर्सपेक्टिव एज टू व्हाट दे थिंक अबाउट द वे आवर रीडिंग हैबिट्स पर से हैव चेंज्ड ओवर द इयर्स। लेट्स स्टार्ट फ्रॉम द लिटिल गर्ल देयर। या प्लीज क्वेश्चन फर्स्ट टू हर, लेट हर स्पीक, आई विल कम टू यू। हेलो ऑल ऑफ यू, माय नेम इज शिवानी, आई एम फ्रॉम YWCA कॉलेज, और मेरा क्वेश्चन है नासिरा मैम से। जैसे कि अभी आपने बोला कि किताबी दुनिया तकनीकी संसार से पूरी तरह अलग है, जिसमें मैं भी बहुत सहमति अपनी देती हूँ कि मुझे भी ऐसा ही लगता है। मैंने भी कुछ लिखना शुरू किया है, पर अगर हम खुद लिखते हैं और अपना लिखा हुआ पढ़ते हैं तो हमें वो बहुत अच्छा लगता है, पर जो हमारे आसपास के लोग हैं, अभी मैम ने बोला नादान दोस्त हैं, हर तरफ प्रशंसा ही करते हैं, तो ऐसा कोई बताने वाला नहीं होता है कि आपकी उसमें ये गलती है, आपको ये सुधारनी है। तो मैं वही जानना चाहूँगी कि आपको तो इतना एक्सपीरियंस है, आपने बहुत किताबें लिखी हैं, आप इतने सालों से एक लेखक हैं, तो मैं अपने लिखने की कला को कैसे सुधार सकती हूँ? मुझे लगता है कि जब तुम लिखो तो उसको लिख के रख दो। जब तुम खुद पढ़ोगी तो तुम खुद एक टीचर बन जाओगी और एक आलोचक बन जाओगी। गैर ज़रूरी लाइनें, गैर ज़रूरी शब्द निकल जाएंगे और तुम्हारे अंदर का लेखक खुद कहेगा ये ठीक है, ये ठीक नहीं है। श्रीपत राय जो प्रेमचंद जी के बड़े बेटे थे और उन्होंने कहानी पे बहुत अच्छा एडिटोरियल लिखा जिसकी बड़ी तारीफें होती थी, वो कहते थे कि राइटर को बड़ा निर्मम होना पड़ता है, अपनी ही चीज़ फाड़ दो, जो काना बच्चा है आर्टिफिशियल आँख से नहीं चल पाएगा, जो चीज़ बुरी लिख दी गई है लिख दी गई है, उसके पीछे मत पड़ो। तो मैं कहूँगी कि सबसे बड़ा जज जो है तुम्हारे अंदर का बैठा हुआ राइटर है। अब आप अपने आलोचक खुद हैं, ठीक है, पीछे पास कर। नमस्कार मैम, मेरा नाम अंशु चौधरी है और महेश्वरी मैम से एक सवाल है कि मैम अक्सर देखा जाता है कि लेखक और प्रकाशक के बीच में एक सवाल उठता है कि वो बड़े लेखकों को ही छापते हैं, नए को मौका नहीं देते हैं, या अगर मौका देते हैं तो वो या तो उनकी फ़ैन फॉलोइंग अच्छी है तभी उनको मतलब छापा जाता है, तो क्या ये मतलब ये जो है पैसे लेके छापते हैं बिना पैसे लेके लेखक, मतलब अक्सर हम बीच में लेखकों को बीच में सवाल चलता रहता है,
ऐसा जरूरी नहीं है, आपने एक आध ऐसे किस्से सुने होंगे, लेकिन ठीक है, ये कंसर्न है अदिति मैम कि बहुत सारे यंग बडिंग राइटर्स कहते हैं कि यू नो इन ऑर्डर टू गेट योर बुक्स पब्लिश्ड आपको बहुत दिक्कतें आती हैं, बहुत इजीली पब्लिशिंग हाउसेज एक्सेप्ट नहीं करते हैं, और एजेंट्स का क्योंकि इंडिया में उतना ज़्यादा प्रचलन भी नहीं है जो आपको बता सके कि ये पब्लिशिंग हाउस के थ्रू जा सकता है नहीं. सो व्हाट रोल डज द पब्लिशिंग हाउसेज प्ले? आई थिंक इट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन, थैंक यू फॉर आस्किंग. देखिए, एक सबसे बड़ी बात यह है कि जो दूरदर्शी पब्लिशिंग हाउस होगा, जिस पब्लिशिंग हाउस की स्ट्रैटेजी अगले 5 साल 10 साल की नहीं है, एक लंबी स्ट्रैटेजी है, वो इस बात को बहुत क्लियर रूप से समझता है कि जो आज युवा है कल वरिष्ठ होंगे, जो आज नए हैं कल कालजयी होंगे. तो ये कहना कि युवाओं की छपती नहीं है, मतलब मैं बाकियों के बारे में तो नहीं कह सकती, लेकिन मैं अपने प्रकाशन गृह के बारे में ही कह सकती हूँ कि युवाओं का तो रेड कारपेट वेलकम है. इनफैक्ट इतना कि युवा वाणी एक हमारा इम्प्रिंट ही है, जिसमें इट्स अ फर्स्ट बुक क्लब, जिसमें हम पहली किताब ही छापते हैं सबकी. लेकिन एक बात आप ये समझिए कि लगभग दिन में 15 से 18 मैनुस्क्रिप्ट सबमिशंस हमें मिलते हैं, और उसको प्रेजेंट करने का जो तरीका होता है वो मेरी एडिटोरियल टीम उस पर बहुत बार चर्चा करती है कि 500 शब्दों में हम आपका सिनॉप्सिस मांगते हैं, और उसमें हम ये जानना चाहते हैं कि आपने क्या लिखा, आप क्या सोच रहे हैं. आप ये समझिए कि जब इतना समय का क्रंच हो, जब 40 दिनों में हम जवाब भी देने की एक दावा करते हैं कि 40 दिन से ज़्यादा किसी की मैनुस्क्रिप्ट पे जो हम जिस पे काम करना चाहते हैं या प्रकाशित करना चाहते हैं उससे ज़्यादा उस पे समय ना लिया जाए. अगर नहीं प्रकाशित कर रहे हैं तो सच मानिए रिजेक्शन नोट्स लिखने से ज़्यादा मुझे कहूँगी दुख देने वाला काम कोई नहीं है प्रकाशन में. So we really avoid that. Mr. Kumar, now you've written quite a few books, but you know, what were the kind of challenges that you faced as a first-time writer with regard to publishing houses? अभी बात चल रही है कि how tough it is to get published. इसमें एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ कि publishing कभी easy नहीं था. आज ही नहीं, मैं आपको एक दो example दे रहा हूँ. Thomas Hardy बहुत बड़े लेखक माने जाते हैं अंग्रेजी साहित्य में. 4 किताबें उन्होंने अपने से publish कराई हैं पैसे खर्च करके. और ये मेरे लिए जस्ट आई थिंक दिस फैक्ट केम इनटू माय नोटिस आई थिंक क्वाइट रिसेंटली, एंड इट वाज सो इनलाइटनिंग फॉर मी एंड सो इनकरेजिंग. 4th किताब जाकर के उनकी हिट हुई, तब जाकर के पब्लिशर्स ने उनकी किताब लिया. एक छोटा सा एग्जांपल दूंगी कि मैंने फिर दूंगा जेन ऑस्टिन का, बहुत बड़ी लेखिका मानी जा बन गई हैं. अभी उनकी एक अनफिनिश मैनुस्क्रिप्ट एक उनके रिलेटिव ने पिच किया था बिना किसी नाम के, एंड दैट वॉज रिजेक्टेड. तो ये वो लेखक हैं जो कभी से पब्लिशिंग इजी नहीं रहा है. आज एक और डिफिकल्टी बढ़ गई है जो कि बहुत ही विविड है कि क्रिएटिव स्पेस हमारा क्राउडेड हो गया है काफ़ी. जो मैम ने बोला कि ऐसा लिटरेचर जिसको कि आप पढ़ करके भूल जाते हैं, इंस्टेंट लिटरेचर जो कि आपको मोमेंटरी इंटरटेनमेंट देता है, वो कहीं ना कहीं संख्या में बढ़ा है, उसका रेशियो काफ़ी बढ़ा है. उस केस में क्या होता है कि आपको अच्छी जो आपकी जो वाकई लिटरेचर सीरियस लिटरेचर है वो कहीं ना कहीं चैलेंज्ड फील कर रहा है. और जहां आप प्रमोशन की बात कर रही थी वहां मैं इनसे थोड़ा डिसएग्री करूंगा. पहले के राइटर्स के पास सोशल मीडियम था ही नहीं जी, टेक्नोलॉजी थी ही नहीं. वो लोग लिखते थे एंड दे यूज्ड टू बैंक अपॉन द पब्लिशर्स टू प्रमोट देयर वर्क. नाउ इट इज ईटिंग इनटू माय प्रेशियस टाइम, बिकॉज मैं आपको बता दूं अ राइटर नेवर लाइक्स टू डिवोट एनी टाइम टू प्रमोशन बिकॉज राइटिंग इज डियरेस्ट टू हिज हार्ट. एनीथिंग कमिंग इन द वे ऑफ द राइटिंग इज एब्सोल्युटली अनवेलकम. तो मेरा कहना है कि आज की चेंजिंग टेक्नोलॉजी में राइटर्स को अडेप्ट करना है. इवन दोज जो लोग सीरियस लिटरेचर लिख रहे हैं उनको अडेप्ट करना है. और आपने जैसा कहा कि आप अपनी चीज़ों को आप पढ़ती हैं तो अच्छा लगता है, और बाद में आपको दूसरे को आप भेज रही हैं तो उतना अच्छा नहीं लगता है. ये स्ट्रगल हर राइटर का रहा है, और इसके लिए मेरा आपको एक बहुत आज के युवाओं को सलाह है कि आप जाएँ जो मेजर राइटर्स जिनको आप टेक्स्ट बुक में पढ़ रहे हैं, प्रेमचंद को आप पढ़ रहे हैं, रविंद्रनाथ टैगोर की पूरी कविता है जिसपे उन्होंने अपना अनुभव लिखा है कि हाउ ही फील्स टू बी द प्रिजनर ऑफ द पब्लिशर्स. इससे बड़ी बात क्या होगी. रविंद्रनाथ टैगोर जिसको नोबेल प्राइज मिला, उनका ये अनुभव है. मतलब ये नया स्ट्रेटिफ नहीं है, ये स्ट्रगल जो है वो तब से चला रहा है. मैं कहना चाहूंगी कि जो बात इन्होंने कही ये पक्ष दूसरा है, क्योंकि हर आदमी इस मामले में लकी नहीं होता है. और एज अ राइटर मैं जानती हूँ हमारा वर्क कितना ज़्यादा अफसोस की हालत में है. उनको शिकायत ये है कि उनको रॉयल्टी नहीं मिलती, उनको किताब के लिए पैसे देने पड़ते हैं, ख़ासकर
जो प्रवासी लेखक हैं उनका एक्सपीरियंस है, और जो आपने कहा वो 100% सच है कि आप गोष्ठी करवाइए, आप लोगों को बुलवाइए, आप तोहफे दीजिए, तो वाणी ये काम ना करे, राजकमल ये काम ना करे, ज्ञानपीठ काम ना करे, तो एक पब्लिशर तो नहीं है ना, हमारे यहाँ पब्लिशर्स हैं, और किस तरह एक्सप्लॉयटेशन होता है उस पर तो कभी हमने बात ही नहीं की कि राइटर का किस तरह से एक्सप्लॉयटेशन होता है। और एक चीज मैं कहती हूँ, इसी डर की वजह से नई जनरेशन ने पुराने लोगों को छोड़ दिया कि इनकी दादागिरी हम नहीं करेंगे, हम इनको उस्ताद नहीं मानेंगे। ये मैं एक खास थिंकिंग के राइटर को कह रही हूँ, और ना हमका हमारे लिए जो है सबसे अच्छा जो है, हम जाएंगे सोशल मीडिया में, तरह तरह के वहाँ चीज़ें हो गई हैं, और ठीक है जैसा आपने कहा कि आज अगर वो नहीं अच्छे राइटर हैं तो तय तो नहीं है कि कल वो मार्का नहीं लिख पाएंगे, बिल्कुल लिख पाएंगे। लेकिन जो आज की सिचुएशन है राइटर और प्रकाशक के बीच में, इस पर तो कभी बात ही नहीं हुई कि उन लोगों के आपस के रिश्ते क्या होने चाहिए। और नए लोगों के लिए भी मैं बता दूं, जो लोग पैसे दे के छपवा रहे हैं या पब्लिशर उनको सपोर्ट कर रहा है, नेकी काम कर रहा है, तो उन्हीं में से कुछ पब्लिशर ये भी कहते हैं कि एक साल तो बिकती है, दूसरे साल मेलों में उनकी किताबों को कोई हाथ लगाना पसंद नहीं करता है। अब यहाँ पे सवाल होता है क्या उनकी राइटिंग अच्छी है या नहीं अच्छी है, क्योंकि आप कुछ दीजिए ना, ज़मीनी बात कीजिए ना। आपने मुझसे नहीं पूछा कि आपके सब्जेक्ट क्या होते, तो मैं बताती कि जो किताब इस वक्त चर्चा में है वो मैंने उठाई है, ना प्रेम उठाया है ना कुछ उठाया, सीधे जो यहाँ से मजदूर जाते हैं बाहर, उनकी क्या घर की दुर्दशा होती है और बाहर होती है। अगर आप ऐसे टॉपिक उठाइएगा, ऐसी बात कीजिएगा, तो लोग अपने से जुड़ा पाएंगे, ज़िंदगी से वो क्वेश्चन निकलते हैं। अभी एक फ़ोन आया कि आपकी ज़िंदगी में प्रेम, अब देखिए मेरी एज देख लीजिए और मुझसे ये परिचर्चा में सवाल है, तो ये गैर ज़रूरी जो टॉपिक्स होते हैं, ठीक है बच्चों के लिए हो सकते हैं, लेकिन हम लोग तो निकल आते हैं ना, ये बहुत सारे सवाल हैं, बहुत सारी परेशानियां हमारे बीच में हैं, और मुझे लगता है प्रकाशक और राइटर पे को बिठाल के भी बहुत सारे सेमिनार होने चाहिए। ये मेरा अपना वो है, और पब्लिशर भी बहुत ज़्यादा प्रेशर डालते हैं कि देखिए आप अपनी किताब को आगे बढ़ाइए, आप इतना वो कीजिए। ऐसा नहीं है कि हर आदमी लकी होता, हर राइटर लकी होता है। Aditi Maheshwari, would you like to say something? Because what she says is clearly not just the young writers, the writers back then, she also faced, not everybody is as lucky as she points out. Another problem today is that, you know, a lot of mobile publishing, schemes have come up. There are these mobile applications where you can get your books. In a way, are these publications not giving the writers their due? That's another bone of contention between the publishers and the writers. See, an editorial sensibility is the backbone and a spirit of any publishing house. So all these mobile and self-publishing platforms that have come up have definitely give a vent to the young authors who were taking time to reach out to the bigger publishing houses for a larger publishing program for their book. This has definitely revolutionized the way, in fact, when a book is available in a tangible form, no matter from which self-publishing platform XYZ, it always makes it easily discoverable. That's the word I learned at Jaipur Bookmark about 8 years ago, that the book becomes discoverable from being a manuscript to being a tangible entity. Coming to ma'am's comment on the relationship between an author and a publisher, I think at least my generation in publishing has moved miles ahead with our relationships with our authors, because we are not competing with each other in terms of space, we are not competing with each other, we are not distrusting each other, our agreements have firmed up and have become solid legal entities now, and we are actually now working as a team, and we are doing wonders, whether it in terms of sales or getting public recognition or whatever. But बीच में कह रही हूँ, माफ़ कीजिएगा, मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ, आप लोग तो सब अच्छा कर रहे हैं, मैंने जिस तरफ निगाह दौड़ाई है
उस पर कुछ बोलिए कि आपके पब्लिकेशंस में हो क्या रहा है, कितनी जगह बाकी लोग दे रहे हैं या उनके साथ क्या ज्यादती हो रही है, ये भी तो उभर के आना चाहिए ना। जैसे मुझे पता है कि राइटर्स, कुछ राइटर्स शिकायत करते हैं लेकिन अच्छा नहीं लिखते हैं, कौन छापेगा कौन पढ़ेगा, लेकिन उनके दिल की तमन्ना है कि वो राइटर बने। तो इसमें तो उसमें आपको उस तरफ भी तवज्जो देना होगा, राइटिंग इज द कॉन्सेप्ट ऑफ लिटरेरी एजेंट्स इज वेरी वेरी पॉपुलर, आई मीन इट्स नॉट पिक्ड अप एज मच, देयर आर वेरी फ्यू लिटरेरी एजेंट्स, बट बिकॉज देयर आर नॉट इनफ लिटरेरी एजेंट्स आर द पब्लिशिंग हाउसेस हेल्पिंग द राइटर्स इन एनी वे, हेल्पिंग इन अ प्रोफेशनल कैपेसिटी, ओके, that is all what we've been trying to do, and the books that stand, you know, through the test of the editorial vetting, they do get published and they but then again the concern of the young writers again would be the manner in which you hire your editorial staff is not up to the mark. They would say anybody in India who can speak or, you know, edit good English will be hired by a publishing house, and that results in half-baked manuscripts. Really, who said these that? These are concerns. Yeah, these are concerns. Please. As an author, let me. I will not name any publisher, and I will not. It was my manuscript, and when I was just, you know, trying to be a writer, I pitched it. It was passed by the editorial. Editorial was very much satisfied with the content of the book, but they were not. Marketing wing was not confident. Okay. So that dichotomy, I think, you have to put up, you know, in the public domain. And there have been several many writers. Many a time, what editorial says yes, marketing need not, you know, see, universally if give it's not. See, if you even go to a newspaper, I will again not name any newspaper news agency, but the idea is if you want to reach out to their editorial department, their op-ed managers or their op-ed page managers, they would transfer your call to the sales desk. So, you know, the editorial decisions there are happening. But still, I think I'm very surprised to hear your story, because in a publishing house, we do understand that we are dealing with a product that is a cultural product, number one. Ek akhbar ka jeevan kuch minton ka hota hai, kitab ka jeevan dashakon ka sadiyon ka hota hai. And before that also, years of hard work of the years author of hard work of an author, research. See, main ye jo keh rahi hai, ma'am, usse ek, inhone ek pehlu rakha hai jo bilkul sahi hai. मेरा कहना है माई यू नो एज अ पैनलिस्ट आई वुड लाइक टू इल्यूमिनेट द अदर एस्पेक्ट ऑल्सो अदर डायमेंशन ऑल्सो एंड अगेन आई विल नॉट नेम एनीबडी आई नो अ कपल ऑफ पीपल हु से दैट आई रियली रिग्रेट हैविंग मिस्ड दिस बुक हैविंग सेड नो टू दिस बुक आई थिंक यू हैव टू हैव अ होलिस्टिक व्यू व्हाट यू आई टेंड टू एग्री विद व्हाट यू से बट ultimately I think you have to have an eye on the other, maybe not just also with your many, organization many time, but you know, I mean there are say, so many publishers as ma'am said, maybe there are publishers who actually come up. I've spoken to several of my young writer friends who actually say that, you know, you get the test cleared from several levels. Yeah. You have, because you're friends with the several eminent writers, they clear your script, and suddenly when it goes to the publishing house, it's rejected. I think it's the integral part of the whole thing. It is the integral part. Inke upar hi pressure hai. Pressure pura publishing house pe. Main bilkul publishers pe ultimately they are. That's always been the case. We become the scapegoats of all conversations. But that's okay. But in your defense, Aditi Ma, actually, because there are three authors here, I give you the bad. I just want to forward a little story here. So how to overcome this challenge is the question. That's what I'm trying to say. We met a very senior literary agent from London, Miss Nesbitt, last year at Jaipur Literature Festival. And, you know, she said something very important there. She said that it is blasphemous in certain parts of the world to propose a manuscript to a publishing house without two testimonials from established authors. You convince the authors that this is doable. Again, this will, you know, lead to another kind of controversial discussion as to how the coteries have functioned, how the young authors have been exploited over a period of time. But then what else do you do? Testimonials and referencing has always helped the literary circles grow. We, for example, have always met young authors that have been referred, bright young authors that have been referred by the senior authors. Okay. That is, and of course, yeah, so they can now reach out to us through social media. But jis samay social media nahi tha, tab ye senior authors, editors, critics hua karte the, who used magazine editors hote the, who used to come to us with a letter or maybe introduce the young
writer that, you know, she or he are doing some fabulous work, have a look at it. Mm-hmm. And that's how we have grown as a literary circle. I think she's let's go through our discussion. Hai ki main to beginner's luck se start kiya. I think between finishing my manuscript and signing my contract, there were hardly a time lag of 2 months. But we can't universalize this experience. Yes. I was quite lucky, and that too I got published by, you know, publishing house like Rupa. That's precisely the problem that a lot like of young ma'am writers... Says everybody can't go lucky that way. Sure, yes. सुनिए, एक बात कहना चाह रही हूँ, जैसे आप कह रही हूँ, बड़े पब्लिशर्स को मैं नहीं कर रही हूँ, लेकिन जो ढेरों नए पब्लिशर या उसके बाद के पब्लिशर हैं, वो बहुत बड़ा रोल अदा कर रहे हैं, क्योंकि वो गिनती में बहुत ज़्यादा हैं. आप मानिए कि अगर गलत, जिसे कहते हैं हल्की किताबों की बहुत ज़्यादा पब्लिसिटी होती है, उससे कौन आहत होता है खरीदने के बाद? पाठक होते हैं ना, तो वो लिटरेचर की तरफ से उनका वो बदल जाता है. और ये अक्सर देखा गया है. मेरा बहुत बड़ा एक्सपीरियंस भी है, दूसरे लोगों का भी एक्सपीरियंस है, कि वो विश्वास जो है वो पाठक और प्रकाशक के बीच में खोता जा रहा है, क्योंकि प्रकाशक किसी वजह से, ज़्यादातर ये हो रहा है, बहुत ही हल्की किताब को बहुत ही ज़्यादा फोकस कर रहा है, और जो होनी चाहिए संजीदा किताबें वो पीछे रह जाती हैं. अक्सर हम लोगों को महसूस होता है ये हो क्या रहा है. तो मेरे ख्याल से जब ये यंग लोग उठाते हैं और कहते हैं इसका इतना नाम है, तो इसमें था क्या, इसमें मिला क्या? दो तीन क्विक पॉइंट यहाँ पर ऐड करना चाहूँगा. आप सबकी बातें मैंने सुनी, हम जाहिर आप सब मुझसे बहुत ज़्यादा सीनियर हैं, लेकिन दो तीन क्विक पॉइंट्स मैं यहाँ पर ऐड कर देता हूँ. पहली बात तो एक बात मैं यहाँ पर क्लियरली कह देता हूँ कि इन एनी फील्ड, राइटिंग, लिटरेचर, एक्टिंग, प्रोडक्शन हाउसेज, एनी वेयर यू गो, वी आर प्रोड्यूसिंग अ लॉट ऑफ क्वांटिटी, वेरी लेस क्वालिटी. एक बात हमें वो ध्यान में रखनी चाहिए. ये तो है. दूसरी बात, जब बात आती है यंग ऑथर्स की, हम जैसे लोगों की जो फर्स्ट टाइम राइटर्स आज हैं, कल को भी रहेंगे, या इनमें से बहुत सारे लोग लिखेंगे, जिनको चांस नहीं मिल पा रहा है, वो सताए हुए क्यों हैं, और जिनको मिल गया, उनका किसी ना किसी तरीके से कनेक्शन या फिर लकी इनफ होना, ये क्यों हो रहा है? ये भी तो हो सकता है कि हमें वाकई कोई टैलेंट रहा हो, जिसको पब्लिशर की उस निगाह ने देख लिया हो और कहा हो कि भैया नहीं, इसको छापो. एंड थर्ड वेरी क्विक पॉइंट आई वुड लाइक टू ऐड हियर, कि हम बात उनकी ज़रूर कर रहे हैं जिनको मौके नहीं मिले, पर ऐसे कितने लोग हैं आपके आसपास जो यंग हैं, ब्राइट हैं, बहुत अच्छा कर रहे हैं, और उनको मौके मिले हैं? कुछ तो वजह रही होगी. I think what Nasira ma'am is suggesting is that, you know, when the publications publish these books, those for immediate consumption, obviously, it's, you know, the readers want it and they have to publish. But in the longer run, their editorial sensibility is for books that you think the readers must read. Their promotion policy towards such books should be different. Maybe a note to say that this is a must read, and the promotion that she says, us pe focus thoda zyada hona chahiye. Okay, so let me go back to the audience once more. Unko unse poochte hain. Aage se shuru karte hain. Krishna Agrawal hai. Ma'am, kai aise log hote hain jo chhapne ki ummeed toot jane se likhna chhod dete hain, ya kuch log aise hote hain jinhone kitab nahi likhi hoti hai, kuch panne likhe hote hain. तो इन सब की उम्मीद बांधे रखने के लिए हम कुछ छात्रों ने मिलकर के एक ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट किया है, द टीएसएच, नई कलम की खोज. उसके लिए हमने एक कविता लिखी है कि तुम एक कलम हो, कोई अच्छी कविता, किस्सा, कहानी लिखो, कोई याद पुरानी, बुढ़ापा, जवानी, कुर्बानी लिखो, रेत जमी की लो, नूर आसमानी लिखो, तुम एक कलम हो, कोई अच्छी कविता, किस्सा, कहानी लिखो. मैम, हमारे ऑर्गेनाइजेशन का पर्पस यह है कि बहुत सारी डायरियाँ ऐसी होती है जिसमें अनकहे अल्फाज, जज्बात छुपे रह जाते हैं, मगर वो ना कभी किसी को सुना पाते, ना कभी कहीं छपवा पाते हैं. तो ऐसे लोगों के लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म तैयार करना जो आए, अपनी बात सुनाएं. हम इसके लिए ना कोई चार्ज करेंगे, लेकिन उनकी उम्मीद बनी रहेगी. उन्हें पता तब चलेगा जब लोग उन्हें सुनेंगे कि उन्होंने जो लिखा है वो अच्छा है या नहीं, क्योंकि कोई भी कहानी अच्छी या बुरी नहीं होती. जब लोग सुनते हैं, उससे कोरिलेट कर पाते हैं, उनके हार्ट को टच होता है, तब पता चलती है कि जो हमने लिखा है वो अच्छी है या बुरी है. तो मैम, मेरा प्रश्न आपसे है, मैम महेश्वरी मैम, कि हमारे जैसे युवा जो ऐसी इनिशिएटिव ले रहे हैं, उनके लिए क्या प्रश्न रहेंगे, परेशानियां आने वाली है,
और क्या ऐसे लोग जिनके कुछ पन्ने हैं, किताबें नहीं हैं, क्या उनका छप पाना या हमारे जैसे प्लेटफॉर्म तक पहुंच पाना संभव हो पाएगा? ठीक है, आई विल ब्रिंग दैट क्वेश्चन टू यू अदिति माहेश्वरी. लेट मी टेक वन मोर क्वेश्चन फ्रॉम दैट एंड एंड देन आई कम बैक टू पैनल. मेरा नाम रहमत है, मैं एआरएसटी कॉलेज धौला कुमार में पढ़ता हूँ और मैं एक कहानी भी लिखा हूँ, कई सारी लिखा हूँ और मेरी कहानी आजकल पत्रिका में भी छपती है. तो मैंने एक बार मैंने सर से बात की कि मैं अपनी कहानियों को मैं बुक में लाना चाहता हूँ. तो सर बोले अभी मत लाओ, मतलब ला करके कोई फ़ायदा नहीं होगा. अगर ये बुक वाणी प्रकाशन या राजकमल से नहीं छपती तो कोई फ़ायदा नहीं. तो मैम से सवाल है कि मैम क्या ये ज़रूरी है कि राजकमल या वाणी में ही छपनी चाहिए? ठीक है, ओके, मैं आती हूँ आपके पास. लेट मी टेक बोथ क्वेश्चंस टू अदिति माहेश्वरी. पहला सवाल, देखिए आप मैराथन भागना चाहते हैं लेकिन प्रैक्टिस प्रिंटिंग की कर रहे हैं. आप बाथरूम सिंगर बहुत अच्छे हैं लेकिन मंच पे गाना चाहते हैं, तो रियाज कहाँ है आपका? तो लिखने के बारे में भी यही है फॉर्मूला कि जब तक आपका रियाज नहीं है आपकी कलम के साथ, आपकी प्रैक्टिस नहीं है आपकी कलम के साथ, तब तक वो पब्लिशिंग हाउस क्या है, एक मंच ही तो है ना, तब तक वो मंच पे कैसे लाया जाएगा? तो आप अपना रियाज पूरा कीजिए, अपनी मेहनत पूरी कीजिए और जिस दिन आप तैयार होंगे आपको खुद पता होगा कि आप कहाँ पहुँचना चाहते हैं. पब्लिशर खुद मांगता है, हम लोग उन्होंने दौर दौर के आपके पीछे आएंगे. उसके लिए तो किसी ना किसी को आके आना पड़ेगा ना, उनकी अनकही कहानी किसी तक पहुंचानी पड़ेगी. एक टेस्ट है आप लोगों में से एक दो लोगों ने बोला कि अपनी लिखी हुई चीज को लोगों तक पहुंचाना, और पहले तो उसको टेस्ट करना कि भाई ये चीज वाकई लोगों तक पहुंचाने लायक है कि नहीं, जहां पर कि पब्लिशर आपकी चीजों को टेस्ट करता है. यहाँ एक चीज बहुत जरूरी है, अच्छा लेखक बनने के लिए अच्छा पाठक होना बहुत जरूरी है. बिकॉज एक बहुत बड़े राइटर ऑस्कर वाइल्ड है, वो कहते हैं कि आपको जब भी आप अपनी लिखावट में कोई डाउट हो तो आप उन लेखकों को पढ़ो जिनको आप पसंद करते हो. अगर आप वहां से एक रिश्ता जुड़ता है, मैं अपनी कहानी बताऊं कि जब मैंने फिक्शन पढ़ना शुरू किया, शुरू से मैं फिक्शन पढ़ता रहता था, जब भी पढ़ता था एक थॉट दिमाग में जरूर आता था कि मैं लिख सकता. जब अगर अंदर से वो आवाज़ आ रही है, अगर आपको अच्छी चीज़ पढ़ के कि मैं लिख सकता हूँ, देन दैट इज़ द फर्स्ट यू नो फर्स्ट साइन that you can also be a writer sometimes. Yeah. और okay. skill और craft जो है वो तो with the passage of time develop करेगा. I'll answer the second question. Yeah. Okay. यही हमारा organization चाहता. Let her answer the second question. Let her come to you. सबसे पहले तो शुक्रिया कि आपने इतने ऊंचे pedestal पे प्रकाशन को बिठाया कि वो आपको लगता है कि it can be an aspiration. किसी की aspiration बनना मुझे लगता है सबसे ज़्यादा मुश्किल काम है और आपने ये किया, आपका बहुत धन्यवाद. देखिए ये एस्पिरेशनल हम इसलिए भी हैं क्योंकि मंजाई बहुत होती है, छटाई बहुत होती है. अगर श्रेष्ठतर साहित्य नहीं प्रकाशित होगा वाणी प्रकाशन से, तब तक जब तक आप जिन लेखकों को अपना गुरु मानते हैं वो जब तक हमारे यहाँ पे प्रकाशित नहीं होंगे, तब तक हम अगली पीढ़ी के लिए एस्पिरेशनल कैसे बनेंगे? तो बिल्कुल कोई ज़रूरी नहीं है कि आप एक्स वाई जेड प्रकाशन से ही प्रकाशित हों, लेकिन अगर आप एक प्रणाली का हिस्सा बनना चाहते हैं और उसके लिए तो थोड़ी जो थोड़ी मेहनत मुशक्कत है जो आपके गुरुओं ने की है आपको भी करनी चाहिए, है ना? ओके, वन फाइनल राउंड. दो तीन लोग एक साथ आगे की रो से नहीं बोला, आप बोलिए. इधर से शुरू करते हैं. मेरा नाम धीरंजन तिवारी है. मेरा क्वेश्चन मुगिल सर से है कि सर हमें पता चला, मैम बता रही थी कि आप ब्यूरोक्रेट्स रह चुके हैं, तो अभी फिलहाल मैंने UGC नेट क्रैक किया है और अभी UPSC मेंस किया है, एग्जाम रिजल्ट आने वाले हैं. मुझे मेरा क्वेश्चन ये था कि सर 9th क्लास में मैंने अपनी पहली स्टोरी लिखी थी, उसके बाद जब सिविल सर्विस की तरफ हम जाते हैं तो हमारे पास टाइम नहीं बचता कि हम कुछ लिखना चाहें या लिखें, तो हमें ये जानना है कि आपने टाइम को कैसे मैनेज किया और फिर कहाँ से वो जो प्रेरणा मिलती है कि नहीं मुझे लिखना चाहिए या मैं लिख सकता हूँ, अपार्ट फ्रॉम दैट कि वो जो लाइफ होती है ब्यूरोक्रेट्स की और फिर एक राइटर की तरफ आ जाना, वो कैसे? जब मैं इनसे मिली थी तो मैंने उनसे एग्जैक्टली एक क्वेश्चन पूछा था कि टाइम फैक्टर बहुत बड़ा है, आपने कैसे टाइम निकाला? एक तो दो चीज़ें, एक तो जब आप यंग रहते हैं तो एम्बिशन आपका हमेशा पैशन के ऊपर प्रिवेल करता है, और राइटली आई थिंक यू हैव सर्टन मटीरियल एस्पिरेशन इन लाइफ. आप सेटल होना चाहते हैं, अच्छी जॉब लेना चाहते हैं, उस समय आपका जो पैशन है वो डेफिनेटली एक बैकसीट लेता है, जो कि बड़ा नेचुरल प्रोसेस है. पर्सनालिटी में वो चीज़ आपको स्ट्रगल नहीं करना पड़ रहा, आपको पता है कि आपकी प्रायोरिटी क्या है.
जहाँ तक मेरा सवाल है कि मैं अभी आई हैव बीन होल्डिंग वेरी रिस्पॉन्सिबल पोजिशंस इन दिल्ली, और इसी समय हमने अपनी सारी चीज़ें लिखी हैं, तीन उपन्यास मैंने लिखे, तो पैशन जो है ना उसका कंपेलिंग जो एक फोर्स है वो आपसे करा लेता है, क्योंकि आपको वो चैन से रहने नहीं देगा. यू फील सो पोसेस्ड दैट यू कांट फील एट रेस्ट. तो पैशन का जो एलिमेंट ऑफ कंपल्शन है उसमें, और वो इतना प्लेजरेबल है, क्रिएटिव प्लेजर जो आप डिराइव करते हैं. मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊँ, मैं फिर ये रेल भवन में था, मैं वहाँ से शाम को आता था, वो मेरा टाइपिस्ट जो था उसको मैं बुला के रखता था, बिकॉज इन ऑर्डर टू ओवरकम दैट इनिशियल इनर्शिया, वो एक चीज़ रहती है आपको कि भाई वो तो वो थकान है, पूरे दिन काम किया, कैसे लिखेंगे. लेकिन वंस यू गेट इनटू दैट प्रोसेस, जस्ट अ फ्यू मिनट्स डाउन द लाइन, दैट कम्प्लीटली सूज यू, दैट कम्प्लीटली रिजुविनेट्स यू. दैट हैज़ बीन अ मैजिकल प्रोसेस विच आई हैव बीन विटनेस टू. And the moment, and जिस दिन आपको वो compelling force आएगा, उसी दिन आप समझिए कि आपको लिखना चाहिए. Okay, very quickly, दो तीन लोग, फिर हम वापस concluding remarks लेंगे. Okay, आप. Good afternoon everyone, my name is प्रतिमा. तो सर मेरा question ये है कि जब मैं छोटी थी तो मैं comics books पढ़ती थी, तो वो पढ़ने की जो आदत है वो तब से बन गई है, मतलब पहले comics books पढ़ना, फिर ये था कि अब बड़ी हो गई और magazines पढ़नी है. तो लेकिन जो आजकल के बच्चे होते हैं वो comics books नहीं पढ़ते, ना ही ऐसी books छपती हैं अब. तो सर वो आदत कैसे बना के रखे कि वो पढ़ने की एक आदत हो, क्योंकि पढ़ना एक बहुत अच्छी आदत है. Exactly, अगर वो हम शुरू में बात कर रहे थे कि अब वो बुक टाइम जो है वो स्क्रीन टाइम में आ गया, कॉमिक बुक्स पढ़ते थे, अब कॉमिक्स आप टीवी पे देख लेते हैं, तो वो एक चैलेंज है. मायसेल्फ खुशी, मैम मेरा क्वेश्चन आपसे है. मैम मैं ये पूछना चाहती हूँ कि मैं जब कभी भी लिखती हूँ तो मैं रात में बैठ के लिखती हूँ, और मेरे को क्या है कि एकदम क्लियर प्लेटफॉर्म नज़र आता है कि कुछ भी नहीं, अकेले बैठे हो और आपके इतनी सारी थॉट्स होती है, सबको लिखना है, एक पन्ने पे उतारना है. तो मैम उस सबको एकदम उस टाइम इतने सारे भाव होते हैं, उनको सबको समेटना एक थोड़ा मुश्किल लगता है, और एक छोटे से उसमें पिरोना, एक माला के तौर पे उसको दिखाना बड़ा मुश्किल काम होता है. तो मैम आप कैसे मैनेज करती हैं सब, बिकॉज़ यू आर द यंगेस्ट राइटर इन द लॉट. आई विल ब्रिंग दैट क्वेश्चन टू यू. हाउ डिफिकल्ट इट इज टू यू नो एक्चुअली एज़ शी सेज़ टू कोइंसाइज कम टू द फैक्ट कि आपको ये लिखना है. व्हाट हैपेंस दैट व्हेन यू सिट and think कि okay this thing I should write, उस time पर ना एक तूफान सा आता है, लगता है कि ये भी add कर दूँ, वो भी add कर दूँ, ये भी लिख दूँ, वो भी लिख दूँ. अब यहाँ पर वो उनके question का एक part add होता है, लिख दिया, भरपूर लिख दिया, उसके बाद उसको रख दिया, फिर जब पढ़ा खुद से तो लगा इसमें कमियाँ हैं, अभी त्रुटियाँ हैं, इसमें चीज़ें ठीक करने की ज़रूरत है. इसे हम कहते हैं एडिट प्रोसेस, सेल्फ एडिटिंग प्रोसेस. आपने उसको पहली बार एडिट किया, फिर रख दिया, फिर दूसरी बार एडिट करते हैं. ये प्रोसेस तब तक चलती रहे, जितनी बार आप पढ़ेंगे उतनी बार आपको लगेगा कि इसमें और सुधार की ज़रूरत है, और जब वो सुधार का फाइनल आपको लगेगा ना कि अब ये तैयार है कि मैं अपने लिटरेरी एजेंट को भेज सकूं, या फिर मैं अपनी पब्लिशिंग प्रोसेस पब्लिशर को भेज सकूं, तब आपको खुद समझ में आ जाएगा कि मुझे किस हद तक धीरे धीरे लिखना है. आप अपनी किताबों की बात करें, हमारे साथ ये न्यू स्क्रिप्ट्स के साथ होता है, कई बार लिखते हैं फिर उस पे वर्किंग एंड वर्किंग. एक क्वेश्चन आई जस्ट टेक अ क्विक पॉइंट, ओनली वन लाइनर, दैट यू नो राइटर सेज वेरी इंटरेस्टिंगली कि यू नेवर फिनिश योर बुक, यू अबैंडन इट. राइट, दैट स्पीक्स वॉल्यूम्स ऑन द एंटायर एडिटिंग. ओके, वन लास्ट रिमार्क फ्रॉम द ऑडियंस मेंबर हियर सिटिंग इन फ्रंट ऑल ऑफ यू. Myself Jyoti Pal from Maulana Azad Institute of Dental Sciences. हमने राइटिंग एंड पब्लिशिंग की तो काफ़ी बात कर ली, एंड मेरा क्वेश्चन सर आपसे भी था कि टाइम कैसे मिला, बट वो पूछ लिया उन्होंने. बट सेकेंड क्वेश्चन मैं सर ये जानना चाहती, मैं पहले तो अपना व्यू रखना चाहती हूँ कि जैसे ये नहीं है कि ऑफलाइन में ही रिजेक्शन मिलता है. आई एम नॉट अ फिक्शन राइटर, एज आई एम फ्रॉम साइंस बैकग्राउंड, हम रिसर्च करते हैं, देन हम जो चीज़ है, जो नॉवल चीज़ है, हम उसे पब्लिश करना चाहते हैं. बट जो हमारा रिजल्ट है वो अच्छा होता है, लेकिन द वे वी राइट, हमें ऑनलाइन भी रिजेक्शंस मिलते हैं. हम अपने रिसर्च पब्लिश करते हैं, ठीक है, लेकिन फिर भी हमें रिजेक्शंस मिलते हैं, वो सारी चीज़ें हैं. बट मेरा मेन क्वेश्चन सर ये है, हम सबसे आप सबके व्यू पॉइंट जानना चाहती हूँ कि जो बैलेंस है वो हम कैसे बिठाएं. जो हमारी यंग जनरेशन है, आजकल के बच्चे हैं, हम लोग हैं, हमें टाइम के साथ फ्लो भी करना है, प्लस जो बुक्स होती थी उनके साथ जो रिश्ता जुड़ता था वो ऑनलाइन नहीं है. ये कन्वीनियंट वे है, हम एक साथ हंड्रेड और थाउजेंड्स ऑफ बुक्स लेके चल सकते हैं. उस तरह ऑफलाइन बुक्स हम नहीं ज़्यादा लेके चल सकते, मुश्किल से 5-10 बुक्स
वो हम नहीं लेके चल सकते। कन्वीनियंट है, डेफिनेटली कन्वीनियंट है, लेकिन जो रिश्ता जो हम बुक्स पढ़ते थे, जैसे मैम ने बोला हम साइड में ही नोट्स बना लेते थे, वो हम अगर कुछ सालों बाद भी दोबारा उठाएंगे ना, तो एक स्टोरी, एक इमेज हमारे सामने आ जाती है कि हमने पढ़ा था उस समय हमारे क्या थॉट्स थे। ठीक है, तो वो बैलेंस कैसे बनाया जाए वो। ओके मिस्टर कुमार, जैसे कि जय, आई थिंक पुट इट वेरी एप्टली दैट बोथ द मीडियम्स आर कॉम्प्लीमेंट्री। ये दोनों कॉम्प्लीमेंट्री मीडियम है। डिजिटल मीडियम आया है, इसकी रियलिटी स्वीकार करना पड़ेगा, और इसमें ईज भी है, जैसे आपने बोला कि ईज है। और दूसरा, मैं एक और फैक्टर, मैंने जस्ट आई वाज स्पीकिंग ऑन द सेम थीम ऑन दूरदर्शन, इकोनॉमिक्स इज अनदर क्राइटेरिया, बिकॉज यंगस्टर्स में थोड़ा सा ये इकोनॉमिक पड़ता है, अमेजन किंडल के ऊपर मैंने किताबें पेपर बैक के आधे प्राइस से मिलती हैं, तो यूथ के लिए इकोनॉमिक्स इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर। दूसरा, जैसे इन्होंने बोला कि एक साथ 100 किताबें लेके चलेंगे, तो आप दोनों चीज़ क्यों नहीं करेंगे? आप पेपर बैग का भी मजा लीजिए, और जहाँ आपको कंपल्शन फील हो रहा है वहाँ पर यू यूज इट एज ए कॉम्प्लीमेंट्री मीडियम, तो दोनों चीजें कोएग्जिस्ट करेंगी साथ में। ठीक है, ओके, आई एम रनिंग आउट ऑफ टाइम, एक नासरा जी से लास्ट कमेंट ले लेती हूँ हम। रिजेक्शंस, इनको बता दें कि रिजेक्शंस को यंग ऑथर्स को एक इंटीग्रल पार्ट लेके चलना पड़ेगा, दैट इज नॉट समथिंग पैथोलॉजिकल, दैट इज एब्सोल्युटली नॉर्मल। नासरा जी, हमने टू अ लार्ज एक्सटेंट राइटर और पब्लिशर के रिलेशनशिप की बात की, नई प्रॉब्लम नहीं है, वो सदियों से चली आ रही है, कैसे क्या आपको लगता है तरीका, जो बेस्ट वे फॉरवर्ड है, जिससे कि सामंजस्य भी हो, उस तरह की प्रॉब्लम स्पेशली यंग राइटर्स को ना हो पब्लिशर्स के एंड से? मैं सिर्फ इस सिलसिले से नए राइटर्स की ही बात नहीं करूँगी, बहुत सारे अच्छे राइटर्स, वाकई अच्छे राइटर्स जो पुरस्कार के लिए के हकदार हैं, और जो बहुत अच्छे फोकस के लिए भी हैं, वो भी छूट जाते हैं। क्योंकि देखिए, गिने चुने हमारे यहाँ अच्छे पब्लिशर हैं, सब कुछ वो समेट नहीं सकते हैं। तो ये परेशानी सिर्फ तुम लोगों के साथ नहीं है, और सभी राइटर्स के साथ है स्ट्रगल की। सबके पास एक कहानी रहती है अलग अलग। जैसे मैं कहूँ कि मेरी चीज़ें वापस नहीं आती, लेकिन मुझे कोई अच्छा ट्रांसलेटर आज तक नहीं मिला कि मेरी कोई नॉवल ट्रांसलेट, तो आई एम अनलकी, क्योंकि हर चीज़ तुम्हें कैसे मिल जाएगी। लेकिन मैं बहुत दिनों से महसूस कर रही हूँ कि प्रकाशक बहुत बड़े बड़े फंक्शंस करता है, राइटर्स को फोकस देता है, वहीं पे कहीं पे राइटर्स, हर तरह के राइटर्स, हर लेवल के राइटर्स के साथ वो थोड़ा थोड़ा सा कम्युनिकेशन करे कि आपकी परेशानियाँ और मेरी परेशानियाँ, हम कहाँ मीट करें। क्योंकि मैंने महसूस किया है, कई बार महसूस किया है कि अगर मेरी किताबें प्रकाशक पाले पोसे और ठीक से रखे ना, तो देखिए मेरी जिंदा मुहावरे वाणी ने कब छापी थी, 92 में, और वो आज तक है जी। तो हम उसके बिना तो नहीं हो सकते, लेकिन बीच में जो गलतफहमियां हैं उसको दूर करने के लिए एक मंच तो बनना ही बनना है। बिल्कुल बिल्कुल। So, as you heard, our panelists say that, you know, obviously the problems are many, but not as many and as intense that cannot be solved. It's just that writers and the publishers have to find a midway path so that both benefit from each other's works. That's it from us on this edition of The Pulse. Thank you to all our panelists for joining us on the show today. Thank you to our audience members also for coming to our studio this afternoon and joining us on the show and putting forth your perspective as well. So that's it from us on this edition of The Pulse this week. Next week, we'll come back with a different subject and a different set of panelists. Just in case you missed the television broadcast of our program, remember that you can also watch it online on YouTube and Twitter, and you can also send in your feedback and suggestions about our program. Thank you very much for your time.